डॉक्टर सुरेश कुमार उत्तृप्त की कविता सन्नाटों की वसीयत। सन्नाटों ने जब से सांस लेना सीख लिया है, शहर की हर दीवार पर खामोशी का पहरा लिख दिया गया है। किसी की आंख का पानी अब समंदर बनकर नहीं बहता, बस पलकों के कोरों पर ठहर कर एक खामोश आह बन जाता है। हम सब जिंदा होने का नाटक कितनी वफादारी से निभाते हैं। चीखें जब अंधेरी गली के मोड़ से गुजरती हैं तो लोग अपने अपने कमरों की सिटकनी जरा और कस लेते हैं। कोई किसी का नाम नहीं पुकारता अब, क्योंकि नाम लेने का मतलब होता है गवाही देना, और गवाही देने का मतलब अपने हिस्से की बची हुई हवा खो देना। बाप अब अपने बेटे को चूमकर आशीर्वाद में सच की मशाल नहीं, समझौते की ठंडी चादर थमा देता है और कांपते हाथों से उसके कंधे दबाकर कहता है कि बेटा बेटा आंखें नीची रखना, अपनी परछाई भी समेट कर चलना, क्योंकि बेटा यहां जो झुक गया वही शाम को साबुत घर लौटता है। सच केवल कब्रों के पत्थरों पर तराशने के काम आता है। बाजारों में तो सिर्फ बिकते हुए जमीर की कीमत लगती है। मां चुपचाप कांपते हाथों से रोटी पर घी चुपड़ती है और थाली में परोस देती है सदियों से डरी हुई एक चुप्पी। वो जानती है कि उस निवाले के साथ उसका बच्चा अपना आत्मसम्मान भी चुपचाप निगल रहा है। बूढ़े दादा आंगन के कोने में बैठे बैठे अपनी ही लाठी से बात करते हुए रो पड़ते हैं कि उन्होंने जिस आजाद मुल्क के सपने देखे थे उसकी छाती पर अब केवल खामोशियां रेंग रही हैं। उनकी बेबस आंखों से गिरता हुआ हर एक आंसू मिट्टी में मिलकर चीखता है, मगर आवाज किसी तक नहीं पहुंचती। कैसी अजीब और पथराई हुई लाचारी है ये, जहां सिर्फ सांस खींचने को ही जिंदगी मान लिया गया है। यहां सड़क पर बहता हुआ खून देखकर लोग अपने कदम तेज कर लेते हैं ताकि बेदाग जूतों पर कोई छींटा न पड़ जाए। और रोए भी तो किसके सीने पर सर रखकर रोए। ईश्वर भी तो संगमरमर के भारी किवाड़ों के पीछे मुंह छुपाए बैठा है, जैसे उसे भी डर हो कि बाहर निकला तो कोई अभागा उससे उसकी ही बनाई हुई दुनिया का हिसाब न मांग ले। और प्रेम प्रेम तो उस नन्हे परिंदे की तरह थरथरा रहा है जिसके पर किसी बेरहम तूफान ने तोड़ दिए हों और जिसे बूटों तले रौंदने से पहले कोई एक पल के लिए पलट कर देखता तक नहीं। अब इस मिट्टी में जीता जागता इंसान कहां बचा है। यहां तो बस
अनगिनत बेजान परछाइयां हैं जो रोज सुबह निकलती हैं बाजार में अपनी रीढ़ बेचने के लिए, और रात को खाली हाथ टूटी हुई रूह के साथ लौटकर बिस्तर के अंधेरे में अपनी ही बेबसी पर घुट घुट कर रो पड़ती हैं। धन्यवाद।